बिल्लू अपने पापा के साथ जा रहा था। बिल्लू के पापा को काम न मिलने पर मदद के लिए रोड पर बैठ जाते हैं। बिल्लू के पापा बिल्लू के लिए ब्रेड लेने जाते हैं, लेकिन दुकानदार मना करने लगता है। लेकिन बिल्लू के पापा ब्रेड चोरी करके भागने लगते हैं। तभी आगे कुछ ऐसा होता है कि मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप भी इंडिया से हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करो। बिल्लू के पापा को पुलिस पकड़ डीएच लेती है। ये देखकर बिल्लू रोने लगता है और बिल्लू के पापा को जेल हो जाती है और बिल्लू अब अकेले रोड पर भीख मांगने लगता है।